नमस्कार दोस्तों, आप सभी मित्रों का हमारे YouTube चैनल अम्बे दुर्गा ज्योतिष में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सपने में ट्रक देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, सपने में ट्रक देखना एक शुभ फल देने वाला सपना है। दोस्तों, ये सपना यह बताता है कि आने वाले समय में आप अपने जीवन में ऊंचाइयों को छूने वाले हैं। हाँ दोस्तों, यह सपना एक शुभ फल देने वाला सपना है और यह सपना यह भी बताता है कि आने वाले समय में आपको धन लाभ होने वाला है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब करें। साथ ही अगर आपको कुछ सवाल हो तो आप हमें कमेंट करें, हम आपको उसका रिप्लाई जल्द से जल्द देंगे। धन्यवाद। जय माता दी।